हाय आज एते दिन माने 15 दिन है घर को आइले मोर सफा ही नथला। आज मोर सफा होची। आज मु सफा करबी मशीन पके देबी भुजे देबी सफा हिजो। आ चिनुर तंटी पूरा बसी से किछ कथा कहजनी मुजा कहबी। पूरा बसी खाली काशु कहीं कथा कही पारनी आयस भी बाहर किसी से आम आज मु पिला ब्लॉग करेंगे आपण मैंने देखते मु सफा कर आज सान को बहुत जब ठंडा वयस बाहर कही पारती ठारी ठुरी कहते पानी सब ठारी ठुरी दीदी चाह पानी दियो ठारी ठुरी कहते लेखी कहते और आम आज ब्लॉग करूँ दादा आम सब दे रोसे कर सान को पूरा काश हो जोरे पूरा तंठी दर्ज भयस आसुनी जमा आमर टिके काश हो सान पूरा जोर है जमा गुपचुप से खाई जो आम जाइए 1 नंबर आईडी पार्क हाँ खाई जर जर काली रात जर जर लगुला काली 2 दिन तले रोसे चिनु देह प्रबल काश आम घर 4 जन काश मोर फास्ट काश बैशाखी वर्षार चिनुर जोरसोर काश मोर कमिला 3 मास हो गए काशी काशी एपटे कमी आज ना वर्षा बैशाखी काशुच्च बैशाखी कमी वर्षा जोर हो चिनुर पूरा सांघातिक मैंने से कथा कही पारनी एनी ठारी ठोरिक एनी कथा कहूँ से बहुत जोर है रोसे मुझे करदे जी आ मामांकर होमियोपैथी मेडिसिन आसी 1 और 2 ए 2 वालती 1 हाँ 6 गोली कितना 6 थी हाँ 1 2 3 6 हाँ 6 एज खाओ टिके हो एबे खाइल बंधला तबे 2 o'clock कोबी तो करी ये लेबिन कखा बैगन भजा
आज किए रोषे करती दे रोषे आज दे रोषे हला पका दे ता भयस आसुनी ठंडा रे से कह चाहूँ कहीपनी मुझे कहीदे तंटी पूरा ठंडा बसी जाइए गुपचुप कौन दही सब बोही खाई जाइए तंटी पूरा गली पड़ी हाँ कह सी कह मो तंटी दर्ज रही मुझे कपी पार मो तंटी कौ दिन आसे से पचार तंटी कौटी गली पड़ी रास्ता जब पाइब आनी देदेव कभी है ना फास्ट टाइम एते वर्ष रे इनला कबे ठंडा है कि तंटी तो पड़े ना बुढ़ी फास्ट टाइम है तंटी एत वर्ष है ना केबे ये घरे ये कारण ये तू कौन मु गुपचुप खाई ठंडा से कहले सीना से जानी गुपचुप दही मिले ठंडा खाईदेला ये घरे आसला एत दिन पर यहाँ है तापर आगू कौन हो जाऊँ देखिए तंटी गली पड़छ रास्ता बहुत दुख लगुच आम गपुचे गपी पार चुपचाप बस फोन आइले धरबुनि गोटे कल आइला मु खाली धरुची से जहाँ कर मुझे लोक कर ठारुची लिखुची मु कहूँ जहाँ कल एत दुख लगुच कहबार आज ब्लॉग कर ना मत कहला तुम अच्छ घरे जहाँ कहूँ से करू तो यहाँ भी मुझे करी से जहाँ कहला मुझे करूँ आज यह मुझे सेयार करी सेयार करी यह से ब्लॉक कला डेली फोन बदाई कल आज धरुची मत दे दूँ बेसी फोन भी आज फोन आउ आम खाऊ तुम जाओ खाद्य आस फ्रेंड्स मत बहुत दुख लगुता काली बापा कहले काली मुझे रेडी करी पुराना घर को जाऊँगी पुराना घर सांग मैंने खेली पुतुल चिपू आसनु आज गोटे स्कूल मन सी तो दूर रहा सी आसब ना ना देखी चलो जीवा ड्रेस पिंधि गाड़ी पहुँचबी आस जीवा पापा चलो चलो जीवा चॉकलेट नहीं उल्टा उल्टा है सीधा गए हाँ सब लोग गए सुना हाय का हाय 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 को हाय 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 आंटी हाय कर दिया
ଖାଇଦିଅ सिन्नू हाय हाय कहलू सिन्नू हाय कह सिन्नू हाय कह हाय कह हाय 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 कह हाय कौन लेबे ना 5 टका दिया पछे दियो मुख नहीं हो हो मिक्सचर खट्टा मिठा ना এটা কোন জানি পিয়াজ পিঠা এটা মুড়কি মুড়কি অ্যাপেল আর भाई साहब इतने सारा গরম हम दे ठंडा छी এই बस मत অ্যাপেল আগে খাই দিয়ে मोए तो खाई बने হুম मोए तो खाई बने ओए भाई टक्कर आ गया सब अबे सिर्फ तो पड़े टक्कर आ गया हां चिरी दलु भाई मारी बो सिर्फ तो नहीं जाना मामा जी जाके जा हाँ पार्टी खोलुन बड़ कथा बहुत कहूँ कहबिनी धीरे धीरे बहुत कथा कहूँ ना कौन बहुत कथा कहूँ हाँ बा चुपचाप बहुत कथा कहूँ बाटी खोली दे बाटी भितर है ना यहाँ अड़िया थो सब पेट କହୁଛନ୍ତି ମୋ ପାଟିରେ ପାଣି ପୁରେଇ ଦେବେ ତମେ ଖୋଲି ହେଇଯିବ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ମୋ କଥା ଶୁଭୁଛି କି ନାହିଁ ଆଜି ଆଙ୍କର ଅପଡେରେ ମୁଁ ଦୁନିଆ ଯାକର ଗପ ଧରିକି ବସିଥାନ୍ତି କେତେ କ'ଣ ଆଜି ଗପିଥାନ୍ତି ମୁଁ ପ୍ରତି ବୁଧବାର ମାନେ ଗପେ ଆଙ୍କ ସାଙ୍ଗରେ ଥୋଡ଼େ ଥୋଡ଼େ ହେଲେ ଆଜି କିଛି ଗପ ନାହିଁ ନା ତରକାରୀ କଥା ବି ହେଇପାରୁନି ଖାଲି ଠାରୁଛି ଏଇଟା ସେଇଟା ଠାରୁଛି ଯାହା ପିଇବି ମୋ ପାଇଁ ପାଣି ଗରମ କରିଦିଅ ମୁଁ ଗାଧେଇବି ଏଇଆ କହୁଛି ମୁଁ କିଛି ଆଜି ଗପି ପାରିଲିନି ତମେ କ'ଣ କହିବ कौन कह तू तो कहूँ कौन କିଛି ଗପି ପାରିଲିନି ତମ ସାଙ୍ଗରେ ଆଜି आर बुधवार गप କ'ଣ ବଢ଼ିଆ ହେଇଛି ଆଙ୍କର ଆଜି ବଢ଼ିଆ ମୁଁ ଗପି ପାରିଲିନି ତାଙ୍କ ପୁରା ମନ ଖୁସି ହେଇଯାଇଥିବ ନା ପିଉ ଗପିଲେ ତାଙ୍କ ମୁଣ୍ଡ ଖରାପ ହେଇଯାଏ ଆଜି ଗପିଲି ତାଙ୍କର ପୁରା ଖୁସି ଏମିତି କଷ୍ଟ କାହାକୁ ନ ଏମିତି ଦିନ କେହି ନ ଦେଖନ୍ତୁ ମାନେ ମୋତେ ଏତେ କଷ୍ଟ ଲାଗୁଛି ମାନେ ଭାବୁଛି ଯେ ଏମିତି ଯଦି ପୁରା ଭୟାନକ କାଲି ରାତିରୁ ମୋର ଏଇ ଅବସ୍ଥା ଆଜି ପୁରା ଗୋଟେ ଦିନ ବିତିଗଲାଣି ମୁଁ ଏଇଥିରେ ମାନେ ମୋତେ କେତେ କଷ୍ଟ ଲାଗୁଛି ଭାବନ୍ତୁ କଥା ହେଇପାରୁନି କିଛି ଯେତେକ ମୋର ଫୋନ କଲ୍ ଆସୁଛି ସବୁ ଯାକ ରାଜି ନହେଲେ ଛୁଆ କଥା ହଉଛନ୍ତି ମୁଁ କିଛି କଥା ହେଇପାରୁନି ବହୁତ ମନ ଦୁଃଖ ମୋର ବହୁତ ମନ ଦୁଃଖ खट्टा कोबी तरकारी बाइगण टमाटर भर्ता कोबी बाइगण भजा फूलकोबी आलू मटर तरकारी स्पेशल जिनिस एटा लंका लुण
ଆଗ ଖାଉଛି। ହଁ ବା ଭଲ ବୁଢ଼ା ଭଲ ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ। ଖାଇଯାଅ ଆଗେ ପେଟ ପୂଜା ପିଠି ପୂଜା ସବୁ ଖାଇଯାଉଛୁ। କଣ ତାର ଖାଇଲା କଞ୍ଚା ଲଙ୍କା ଆମେ ଖାଇବୁ ସାଙ୍ଗ ହେଇକି ଦହି ଆଣିଛନ୍ତି ଦହି ଆଣିଛ ମାମି ଖାଇବନି। ବାଏ ବାଏ ବାय ବାय ଗୁड ନାଇଟ୍ सी यू अगेन नेक्स्ट ମାମା ବି ବାଏ କହିଲେ ଏବେ। ମାମା କହିଲେ ଯେ ମାମାଙ୍କ ଟୋନ ମାମା ଶୁଭିଲାନି କହିଲେ ବାଏ। କହିଲେ ଲାଇକ୍ ସେୟା ସେୟାର ଆମେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ। ମାମା ଟୋନ୍ ଜୟନଗରରେ ଅଛି। ମାମା ଆସୁଛି ଆଉ ବାଟରେ ଆସି ମେଡିସିନ ଶହୀଦନଗରରେ ଅଛି କାଲି ଆସି ଯୋଉ ନଗର ତାପରେ ସୁଜି ବାଏ। ମାମାର ଟୋନ୍ ନାହିଁ। ନାହିଁ ସେ ଆସିବ କାଲି ଆଡ଼ୁ ହେଲା ଆମେ ରହୁଛୁ ଖାଉଛୁ ପୁଣି ଦେଖା ହବ ଏଇଟା ହେଉଛି ତାର ସାଇଲେଣ୍ଟ ବ୍ଲକ୍ ନାଇଁ ଯିବ ସାଇଲେଣ୍ଟ ବ୍ଲକ୍ କଥା ନ